विलियम बटलर ईट्स यानी कि डब्ल्यू.बी. ईट्स का जन्म डबलिन में 13 जून 1865 को हुआ। उसके माता-पिता बाद में लंदन आकर रहने लगे। उसने अपना अधिकतर समय स्लिगो में बिताया, जहाँ पर उसके दादा-दादी रहते थे। यहाँ की सुंदरता और यहाँ के ग्रामीण क्षेत्रीय वातावरण और प्राकृतिक दृश्यों के द्वारा उसकी पोयम में हमें साफ नज़र आता है। 1890 में वो साहित्यिक जीवन जीने के लिए लंदन चला गया। धीरे-धीरे उसने वहाँ पर काफ़ी विषयों पर अपनी पोयम लिखी, लेकिन वहाँ उसने कुछ महत्वपूर्ण नाटक भी लिखे और वो भारतीय दर्शन को पसंद करने लगा और उसने उपनिषद को भी ट्रांसलेट 1937 में किया। उसका नाटक पुरगो पुरगुलेटरी पुरगुटोरी, जो कि टी.एस. इलियट के द्वारा काफ़ी प्रसिद्ध किया गया, बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है उसका। वह उसे नोबेल प्राइज़ 1923 में दिया गया और वो 28 जनवरी 1939 को मर गए। डब्ल्यू.बी. ईट्स की ये पोयम लेक आइजल ऑफ इनिसफ्री ये प्राकृतिक सुंदरता को दर्शाती है, जो लंदन से आयरलैंड के थोड़े से आइलैंड पर ही स्थित है। और यहाँ पर उसने अपना काफ़ी समय व्यतीत किया। जब वो लंदन में परेशान हो गया, उसने देखा कि यहाँ तो चारों ओर शोरगुल है, तो उससे दुखी होकर वह इस द्वीप पर चला गया था। लंदन लंदन शहर की शोरगुल और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के कारण उसकी व्यवस्था खराब हो गई और कभी डब्ल्यू.बी. ईट्स लंदन छोड़कर इनिसफ्री आयरलैंड आ जाता है। वो कहता है, आई विल राइज एंड गो नाउ एंड गो टू इनिसफ्री। मैं अभी इनिसफ्री जा रहा हूँ। एंड ए स्मॉल कैबिन बिल्ड देयर, वहाँ पर मैं छोटी सी झोपड़ी बनाऊंगा। ऑफ क्ले एंड बैटल मेड, और वो झोपड़ी मिट्टी और सरकंडे की बनी हुई होगी। 9 बीन रोज विल आई हैव देयर ए हाई फॉर हनी बी। 9 लाइनों की सेम की फली की बेल लगाऊंगा और एक मधुमक्खी का छत्ता भी लगाऊंगा। एंड लिव अलोन इन द बी लाउड ग्लेड, और वहाँ पर मधुमक्खी के शोरगुल में अकेला वहाँ पर रहूँगा। एंड आई शैल हैव सम पीस देयर, फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो, और निश्चित तौर पर मुझे वहाँ शांति प्राप्त होगी, क्योंकि शांति धीरे धीरे वहाँ पर आएगी। ड्रॉपिंग फ्रॉम वेल ऑफ मॉर्निंग टू वेयर द क्रिकेट सिंग, जब सुबह के पर्दे अंधेरे के हटेंगे और रोशनी चारों ओर फैलेगी, तो उस समय झिंगुर अपना गाना गाते हुए नजर आएंगे। डेट मिडनाइट ऑल ए ग्लिमर एंड नून ए पर्पल ग्लो, आधी रात में चारों ओर चमक होगी और दोपहर के समय बैंगनी रंग का वातावरण बना हुआ होगा। एंड इवनिंग फुल ऑफ लिनेट विंग्स, शाम के समय छोटी छोटी चिड़ियाओं के पंखों की आवाज़ आएगी। आई विल राइज एंड गो नाउ फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे, मैं अभी जा रहा हूँ और दिन रात वहीं रहूँगा। आई हियर लेक वाटर लैपिंग लो साउंड बाय द शोर, नदी के किनारे खड़े होकर मुझे झरने की पानी की कलकल की आवाज़ आएगी। वाइल आई स्टैंड ऑन रोडवे और ऑन द पेवमेंट ग्रे, आई हियर इट इन द डीप हर्ट कोर, जब मैं वहाँ पर रास्ते पर खड़ा हूँगा या भूरे रंग की सड़क पर खड़ा हूँगा, तो मुझे मेरे हृदय में बड़ी शांति महसूस होगी।